गाइस, अभी मैं हूँ नैनीताल से अराउंड 25 किलोमीटर ऊपर पंगूट एक जगह पड़ती है, पंगूट। और एक बार आप ये व्यू देखिए, बर्ड्स लवर हैं और आपको एकांत पसंद है, शांति पसंद है और ऐसे व्यू का मजा लेना चाहते हैं तो एक बार यहाँ पे अवश्य विजिट करें। और जगह का नाम है ब्रह्मस्थली, मैं कैप्शन में डाल दूंगा। यार नैनीताल तो हर कोई आता है यार, एक बार यहाँ पे आके देखो और बहुत ही बढ़िया प्लेस है यार।